हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर हेमलता सिंह और आज हम स्टार्ट कर रहे हैं कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम। आज के सेशन में ईजीएस्ट एंड शॉर्टेस्ट वे में हम जानने की कोशिश करेंगे फिजियोलॉजी ऑफ हार्ट, डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो एंड हार्ट साउंड्स के बारे में। पहले हम हार्ट के लोकेशन समझ लेते हैं। तो हार्ट लोकेटेड होता है बिहाइंड द बॉडी ऑफ स्टर्नम। जो स्टर्नम की बॉडी है उसके पीछे ये लोकेटेड होता है एंड इसका मेजरमेंट होता है 12 इंटू 9 सेंटीमीटर एंड इट वेट्स अप्रॉक्सीमेटली 300 ग्राम इन मेल्स एंड फीमेल्स में 250 ग्राम अप्रॉक्सीमेट इसका वेट होता है। इसमें 4 चैम्बर्स होते हैं, राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम एंड लेफ्ट वेंट्रिकल। राइट एट्रियम एंड लेफ्ट एट्रियम एक दूसरे से इंटर एट्रियल सेप्टम से सेपरेट होते हैं एंड राइट वेंट्रिकल एंड लेफ्ट वेंट्रिकल एक दूसरे से इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम से सेपरेट होते हैं। राइट एट्रियम एंड लेफ्ट राइट वेंट्रिकल एक दूसरे से एट्रियो वेंट्रिकुलर वेल्व से कनेक्टेड होते हैं एंड इस साइड भी लेफ्ट एट्रियम एंड लेफ्ट वेंट्रिकुलर एट्रियो वेंट्रिकुलर वेल्व से कनेक्टेड है। लेफ्ट साइड में एट्रियो वेंट्रिकुलर वेल्व बाइकस्पिड है, इसमें 2 फ्लैप्स होते हैं एंड राइट साइड में एट्रियो वेंट्रिकुलर वेल्व ट्राइकस्पिड है, इसमें 3 फ्लैप्स होते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी है, आर्टरी निकलती है और पल्मोनरी आर्टरी के ओरिफिस पे ये पल्मोनरी वेल्व है एंड लेफ्ट वेंट्रिकल से आयोटा निकलती है और आयोटा के ओरिफिस पे ये आयोटिक वेल्व है। पल्मोनरी वेल्व एंड आयोटिक वेल्व को सेमिल्यूनर वेल्व भी कहते हैं। सेमिल्यूनर वेल्व इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि ये हाफ मून शेप्ड होता है, इसलिए। वेल्व्स के वर्क क्या होते हैं कि प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स की वजह से ये ओपन या क्लोज होते हैं। अब यहाँ पे एट्रियम के जो वॉल्स होते हैं वो थिन होते हैं एंड वेंट्रिकल के वॉल्स थिक होते हैं। यहाँ पर ये पल्मोनरी वेन है जहाँ पर जिससे ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ्ट एट्रियम में आती है और यहाँ पर ये इंफीरियर वेना केवा एंड ये सुपीरियर वेना केवा जहाँ पर जिसके थ्रू डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट एट्रियम में आते हैं। तो अब हम ब्लड फ्लो के बारे में समझते हैं। तो ब्लड फ्लो सबसे पहले बॉडी के अपर पार्ट से सुपीरियर वेना केवा के थ्रू डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट एट्रियम में आते हैं एंड बॉडी के लोअर पार्ट से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड इंफीरियर वेना केवा के थ्रू राइट एट्रियम में आते हैं। राइट एट्रियम में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आके जमा हो गए। इसके बाद प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स की वजह से पहले ये राइट एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करता है जिससे प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स डेवलप होता है और ये वेल्व्स ओपन हो जाते हैं और ब्लड जो है राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में आ जाता है। फिर राइट वेंट्रिकल में जैसे ही पूरा ब्लड आता है और राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करने की कोशिश करती हैं, वैसे ही ये वेल्व्स एकदम से क्लोज हो जाती हैं, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो ये वेल्व्स होती हैं ये प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स की वजह से ओपन या क्लोज होती हैं। और प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स क्या होता है? प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स वो फोर्स होता है जो कि 2 जगह के प्रेशर में डिफरेंस होने के कारण जनरेट होता है एंड चीज़ें हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव करती हैं। तो यहाँ पर जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हुआ यहाँ पे प्रेशर बढ़ गया और यहाँ पे प्रेशर कम था, इसीलिए ये वेल्व ओपन हो गया और ब्लड जो है वो राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में आ गए। और जैसे ही यहाँ पे दोबारा राइट वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्शन करने का स्टार्ट किया, वैसे ही यहाँ पे दोबारा प्रेशर बढ़ना स्टार्ट हुआ और वैसे ही ये वेल्व एकदम से क्लोज हो गया ताकि ब्लड वापस राइट एट्रियम में फ़्लो ना कर पाए। तो बैक फ्लो को प्रिवेंट करने के लिए ये एकदम से क्लोज हो गए और यहाँ से राइट वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ये सेमिल्यूनर वेल्व ओपन होता है पल्मोनरी आर्टरी का और ब्लड जो है वो पल्मोनरी आर्टरी में चला जाता है। पल्मोनरी आर्टरी से ये ब्लड लंग्स में जाते हैं और ये सेमिल्यूनर वेल्व क्लोज हो जाता है और यहाँ से पल्मोनरी आर्टरी से ब्लड जो है वो लंग्स में चले जाते हैं जहाँ पे गैसेस एक्सचेंज होता है। यहाँ पे ये अपना डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ऑक्सीजनेटेड होता है, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ करके ऑक्सीजन लेते हैं एंड ऑक्सीजनेटेड ब्लड में कन्वर्ट हो जाते हैं, जहाँ उसके बाद ये पल्मोनरी वेन्स से वापस लेफ़्ट एट्रियम में एंट्री करते हैं। ये प्योरीफाइड ब्लड होते हैं, तो लेफ़्ट साइड में प्योरीफाइड ब्लड फ्लो करते हैं और राइट साइड में राइट हार्ट में इम्प्योर ब्लड फ्लो करते हैं। तो यहाँ से ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ़्ट एट्रियम में आ गया। लेफ़्ट एट्रियम में आते ही एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करना स्टार्ट करता है जिससे ये वेल्व ओपन हो जाता है और ब्लड जो है
लेफ़्ट एट्रियम से लेफ़्ट वेंट्रिकल में आ गया, लेफ़्ट वेंट्रिकल से फिर ये अयोटा में जाता है ब्लड, और अयोटा से सिस्टेमिक सर्कुलेशन होता है, मीन्स ब्लड पूरे बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है अयोटा के थ्रू। तो ये सिस्टेमिक सर्कुलेशन होता है। तो आई होप आपको ये डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो समझ में आया होगा कि सबसे पहले ब्लड जो है वो सुपीरियर एंड इंफीरियर वेना केवा के थ्रू राइट एट्रियम में आते हैं, राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में जाते हैं, राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी से लंग्स में चले जाते हैं, एंड लंग्स में गैसेस एक्सचेंज होने के बाद ये प्योरीफाइड होकर पल्मोनरी वेन्स से लेफ़्ट एट्रियम में आते हैं, लेफ़्ट एट्रियम से लेफ़्ट वेंट्रिकल से अयोटा, एंड अयोटा से सिस्टेमिक सर्कुलेशन। ओके, अब यहाँ पे एक चीज़ समझने की है कि हमने यही पढ़ा है कि आर्टरीज़ तो प्योर ब्लड आर्टरीज़ में प्योर ब्लड होते हैं और वेन्स जो है वो इम्प्योर ब्लड कैरी करती हैं। बट यहाँ पर थोड़ा सा एक्सेप्शन है, क्योंकि जो भी हार्ट से ब्लड को दूर लेके जाता है वो आर्टरीज होती हैं, और जो भी हार्ट के पास ब्लड को लेके आता है वो वेन्स होती हैं। तो इसलिए ये थोड़ा सा एक्सेप्शन याद रखना है आपको कि यहाँ पे जो आर्टरी है इसमें पल्मोनरी आर्टरी, इसमें इम्प्योर ब्लड है, और पल्मोनरी वेन्स में प्योर ब्लड है, बिकॉज यहाँ पे वेन्स हार्ट के पास लेके आ रही है ब्लड को, और यहाँ पे आर्टरी हार्ट से दूर लेके जा रही है ब्लड को। ठीक है, तो ये एक्सेप्शन आप थोड़ा सा याद रखिए। इसके बाद ये हमारा डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो हो गया। थर्ड जो है हार्ट साउंड के बारे में हम जानने वाले थे। तो हार्ट साउंड कब डेवलप होता है? जब ये वेल्व्स क्लोज होती हैं। जब वेल्व्स ओपन होती हैं तो कोई आवाज़ नहीं आती, क्योंकि ये स्लोली ओपन होती हैं, बट क्लोज होती हैं तो सडनली क्लोज होती हैं, और जिसके वजह से इनके आसपास के जो भी फ्लूइड होते हैं वो वाइब्रेट करते हैं, जो नॉइज़ प्रोड्यूस करते हैं। तो एट्रियोवेंट्रिकुलर वेल्व के क्लोजर से हमें फर्स्ट हार्ट साउंड मिलता है, और सेमिल्यूनर वेल्व के क्लोजर से हमें सेकेंड हार्ट साउंड मिलता है। ओके, तो आई होप आपको हार्ट साउंड क्लियर हो गया होगा, और नेक्स्ट वीडियो में हम कार्डियक साइकिल के बारे में पढ़ेंगे। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, लाइक एंड शेयर कीजिए। Flowing to the heart, while arteries have blood flowing from the heart. The blue is representative of blood vessels containing deoxygenated blood, while the red blood vessels have oxygenated blood fresh from the lungs. Now, let's follow the path of